एक पहाड़ी पे एक हवेली थी, ऊंची, काली और चुप। लोग इसे काली हवेली कहते थे भूतिया है। अजीब आवाजें और डरावनी परछाइयों की कहानियां। कोई पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। पुराने लोहे के गेट हमेशा बंद रहते थे, खिड़कियां अंधेरी और खाली। वो वहां खड़ी थी, डर की निशानी, दूर रहने की एक खामोश चेतावनी। हवेली में घुस गए। अंदर की हवा भारी और ठंडी थी। हर जगह धूल ही धूल थी। उन्हें अपनी ही सांसों की आवाज सुनाई दे रही थी। हर कदम पिछले से भी भारी लग रहा था। जैसे ही अंधेरा हुआ, हवेली में जान आ गई। गलियारों में ठंडी हवा चली, उनके नाम फुसफुसाते हुए। उन्हें दूर से कदमों की धीमी आवाज गूंजती सुनाई दी। प्रिया ने कसम खाई कि उसने सीढ़ियों के ऊपर से एक परछाई उन्हें देखते हुए देखी। बाकियों ने इसे उसकी कल्पना कहकर टाल दिया, लेकिन उनके दिलों में डर समा गया था। ऊपर से अचानक एक जोर की आवाज ने उन्हें चौंका दिया। आर्यन की टॉर्च टिमटिमाई और बंद हो गई। वे अंधेरे में डूब गए। डर दहशत में बदल गया। वे अकेले नहीं थे। सेक्शन 4, ट्रैप्ड विदिन। अंधेरे में कुछ हिल रहा था। वे उसकी सांसें सुन सकते थे। उनके चारों ओर घूम रहा था। जैसे ही किसी ने राहुल को पकड़ा, उसकी चीख हवेली में गूंज उठी। वे अपनी टॉर्च के लिए टटोलने लगे। उनकी धड़कनें तेज हो गईं। टॉर्च फिर से जल उठी और राहुल अकेला खड़ा था। वो पीला पड़ गया था और कांप रहा था, लेकिन उसे कोई चोट नहीं आई थी। उन्होंने बाहर निकलने का रास्ता ढूंढने की कोशिश की, लेकिन हर दरवाजा बंद था। वे फंस गए थे। माया के गाल पर एक ठंडा हाथ लगा। वो चीख पड़ी। बाकी लोग घूमे, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। हवेली उनके साथ खेल रही थी, उनके डर से खेल रही थी। सेक्शन 5, द अनवेलिंग। एक अनंत काल की तरह उन्हें लगा, एक साथ दुबके रहे। फिर उन्हें एक डायरी मिली। ये एक जवान औरत की थी जो एक सदी पहले हवेली में रहती थी। उसने एक दुखद प्रेम कहानी, विश्वासघात और टूटे हुए दिल के बारे में लिखा था। उस औरत की हवेली में हत्या कर दी गई थी। उसकी आत्मा को शांति नहीं मिली। दोस्तों को एहसास हुआ कि उन्हें कोई खतरा नहीं था। भूत बुरा नहीं था, बस उसका दिल टूटा था। जैसे ही सुबह की पहली किरण हवेली पर पड़ी, उन्हें शांति का एहसास हुआ। भूतिया साया गायब हो गया था। वे हवेली से चले गए। उनके अनुभव ने उन्हें हमेशा के लिए बदल दिया। काली हवेली वहीं रही, समय में खोई हुई एक प्रेम कहानी की खामोश याद।